Students, I am your online class teacher on behalf of RB Star Academy and Unique Star Academy for Class 4 subject Science. Now open your books and come on page number 27. पेज नंबर 27 पे आइए। हम लोग जो है 4th चैप्टर हम लोग पढ़ रहे थे, जिस एनिमल्स हैबिट्स वाला, ठीक है। हम लोगों ने जो है यहाँ तक पढ़ लिया था टेरेस्ट्रियल एनिमल, जो ज़मीन पर रहने वाले जानवर थे, उसके बारे में हमने पढ़ लिया था। अभी लोग हम जो है पढ़ने जा रहे हैं किसके, बर्ड्स के बारे में, यानी चिड़ियों के बारे में, ठीक है। तो चलिए देखते हैं। द बर्ड्स फ्लाई इन द स्काई, जो है चिड़िया जो है कहाँ रहे, आसमान में उड़ती है। सो इट हैज़ विंग्स दैट हेल्प्स इट टू फ्लाई, इन लोग के पास जो है इसलिए पंख होते हैं जो आसमान में और हवा में उड़ने के लिए इनके जो है मदद करते हैं। एंड हॉलो बोन्स, और इनकी जो है हड्डियाँ होती हैं वो खोखली रहती हैं। मेक्स इट बॉडी लाइट इन वेट, और इनके शरीर को जो हड्डियाँ हल्की होती है, मतलब हल्का बनाती है, और जो है खोखली होने की वजह से इनके शरीर जो है हल्का हो जाता है और इसको उड़ने में ज़्यादा मदद मिलती है। द बॉडी ऑफ अ बर्ड इज़ शेप्ड लाइक अ बोट, और जो पक्षी होते हैं इनके जो है शरीर का जो मतलब शेप यानी आकार जो होता है वो एक बोट यानी नाव की तरह होता है। नाव पता है ना सबको, जो समंदर में नदी में नाव चलती हैं, उस तरह का मतलब आकार रहता है नाव की तरह का। सो दैट इट कैन ईजिली फ्लाई, इसलिए जो है ये लोग आसानी से जो है आगे बढ़ सकते हैं, उड़ सकते हैं, ठीक है। थ्रू द एयर, और हवाओं के साथ। सम इंसेक्ट्स एंड बैट्स कैन ऑल्सो फ्लाई, हाँ कुछ ऐसे कीड़े मकोड़े भी हैं जो उड़ सकते हैं, और बैट्स जो होती है, चमगादड़ जो होती है वो भी उड़ सकती है। याद रखिएगा चमगादड़ जो है वो चिड़ियों में नहीं आते, ठीक है, वो एनिमल्स में आते हैं, ठीक है, क्योंकि वो स्तनधारी होती है बैट। देखिए कभी कभी आप लोगों से कोई पूछ भी लेंगे, आजकल लोग पूछते रहते हैं कैसे कि बच्चों का जो है नॉलेज चेक करने के लिए कि बताइए ऐसा कौन सी चिड़िया है, ऐसी कौन सी उड़ने वाली चिड़िया है जो मतलब जिसके पास जो है वो जो अंडे ना दे करके बच्चे देती है, और उनके पास जो है स्तन होते हैं जो अपने बच्चों को जो है दूध पिलाते हैं। तो बता देना ये बैट है, चमगादड़ है। चमगादड़ के पास जो है वो अंडे नहीं देते हैं, वो डायरेक्टली बच्चे देते हैं और बच्चों को जो है दूध पिलाते हैं, ठीक है। तो ये लोग जो है चमगादड़ उसमें आते हैं, मैमल्स में आते हैं, और मैमल्स को स्तनधारी बोलते हैं, और स्तनधारी किसमें, जानवर में आते हैं, ठीक है। और जो है कीड़े मकोड़े भी उड़ लेते हैं, देखिए तो ये चिड़िया नहीं मगर फिर भी उड़ लेते हैं, ये लोग उड़ने वाले हैं ये। दीज आर नॉट बर्ड्स बट दे कैन फ्लाई, देखिए अभी बोला गया कि ये सब जो है चिड़िया तो नहीं है मगर फिर भी ये लोग उड़ सकते हैं। कौन, देखिए अपना मक्खी हो गई, बटरफ्लाई हो गई, ठीक है, ये सारे जो हैं, और भी बहुत सारे ऐसे इंसेक्ट्स मिलेंगे आप लोग को। दूसरा देखिए एक्वाटिक एनिमल्स। एक्वाटिक एनिमल्स क्या होते हैं, जो पानी के अंदर रहने वाले जानवर होते हैं। द एनिमल्स लिविंग इन वाटर आर कॉल्ड एक्वाटिक एनिमल्स, वो सारे जानवर जो पानी के अंदर रहने वाले होते हैं उनको जो है एक्वाटिक एनिमल्स बोला जाता है, पानी वाले जानवर बोला जाता है, ठीक है, समुद्री जानवर। सम एक्वाटिक एनिमल्स आर फिशेस, कुछ एक्वाटिक जो है एनिमल्स जो है जानवर जो कौन से होते हैं, मछलियाँ भी होती हैं, ठीक है। मछलियाँ जो है किस में आती हैं, एक्वाटिक एनिमल, जो पानी में रहने वाले होते हैं। मछली भी पानी में रहती है ना, इसलिए जो है पानी में भी जो रहने वाली मछलियाँ होती हैं। ऑक्टोपस देखिए एक मछली एक तरह की होती है, वो भी पानी में रहती है। एंड वाटर स्नैक, और जो पानी में रहने वाले जो सांप होते हैं, देखिए यहाँ पे दिया हुआ है, पानी में रहने वाले सांप भी क्या होते हैं, एक्वाटिक होते हैं। फिशेस हैव गिल्स टू ब्रेथ, और जो मछलियाँ होती हैं उनको जो है यहाँ पे गलफड़ा होता है, जिसको गिल्स बोलते हैं इंग्लिश में गिल्स बोलते हैं, हम लोग जो है नॉर्मल भाषा में जो है गलफड़ बोलते हैं, गलफड़ा, ठीक है। उससे वो लोग जो है ब्रेथ यानी सांस लेते हैं। एंड फिन्स टू स्विम इन वाटर, और उनके पास जो है छोटे छोटे जो है फिन्स होते हैं ऐसे तैरने के लिए पानी में, ठीक है। जैसे चिड़ियों को जो है पंख होते हैं आसमान में मतलब उड़ने के लिए, उसी तरह से जो है जो मछलियाँ होती हैं, मछलियों को छोटे छोटे देखिए विंग्स होते हैं, विंग्स, ठीक है, क्या होते हैं, फिन्स होते हैं, उससे जो है लोग तैरने में इन लोग को मदद मिलती है, ठीक है। नेक्स्ट क्या है, एम्फीबियंस। एम्फीबियंस क्या होता है, जो पानी में और ज़मीन पे दोनों रहने वाले होते हैं, नहीं, हाँ वही है। सम एनिमल्स लाइक फ्रॉग, देखिए कुछ जानवर जैसे कि मेंढक, क्रोकोडाइल यानी मगरमच्छ हो गया अपना, सैलामेंडर एक समुद्री ये भी जानवर होता है, ठीक है। ये शकल इसकी जो है एकदम छिपकली की तरह होती है, कहीं दिया देखो यहाँ पे है सैलामेंडर। आर एडेप्टेड टू लिव ऑन द लैंड एज वेल एज इन द वाटर, ये लोग जो है ऐसे माहौल में रहते हैं कि पानी में भी रह सकते हैं और ज़मीन पे भी रह सकते हैं, इनकी जो है एडेप्टेशन जो है क्वालिटी ऐसी होती है। दे हैव लंग्स, इनके पास जो है फेफड़े होते हैं। एंड मॉइस्ट स्किन टू ब्रेथ ऑन लैंड इन द वाटर, और जो है खुश्क जो है इनकी स्किन होते हैं जो मतलब ज़मीन के ऊपर जो है सांस ले सकते हैं, और पानी के अंदर भी ये लोग जो है सांस ले सकते हैं, जो है उसके गिल्स के थ्रू, ठीक है। दे हैव लिम्स टू स्विम इन वाटर, और इन लोग के पास जो है लिम्स होते हैं जो तैरने में जो है इनको पानी के अंदर मदद करते हैं। एंड मूव ऑन लैंड, और जो है ज़मीन पे जो है चलने के लिए इनको
मतलब यानी जो है ये ऐसे जानवर हैं एम्फीबियन जिसको बोलते हैं, पानी में भी रह सकते हैं और ज़मीन पे रह सकते हैं, ठीक है। पानी में तैरने के लिए इनके पास सारी चीज़ें होती हैं, पानी में सांस लेने के लिए इनके पास सारी चीज़ें होती हैं ऑर्गन्स, ज़मीन पे रहने के लिए इनके पास सारे ऑर्गन्स होते हैं, ज़मीन पे जो है चलने के लिए भी इनके पास सारे ऑर्गन्स होते हैं, जैसे मगरमच्छ हो गया, अपना मेंढक हो गया, ठीक है। और ये इसमें भी बहुत सारे मतलब, और यहाँ पे देखिए दिया गया है सैलामंडर वगैरह, ठीक है, और बहुत सारे एग्जांपल आते हैं। दीज एनिमल्स आर कोल्ड ब्लडेड, और ये सारे जानवर जो है कोल्ड ब्लडेड बोला जाता है, यानी जो इनके खून जो है बहुत ही ठंडे होते हैं, ठीक है। ड्यूरिंग विंटर दे गो फॉर लॉन्ग स्लीप कॉल्ड एज हाइबरनेशन, और जो है ठंडियों के मौसम में ये लोग जो है बहुत ही लंबी समय के लिए नींद में चले जाते हैं, सो जाते हैं बहुत ही लंबे समय तक, ठीक है। इसीलिए जो है इसको क्या बोला जाता है, हाइबरनेशन बोला जाता है, ठीक है। आप लोगों ने देखा होगा बारिश का जब मौसम आता है तो बहुत सारे मेंढक पीले वाले निकलते हैं, टर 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 करते रहते हैं, ठीक है, बारिश में। और फिर बाद में जब बारिश चली जाती है तो ये लोग भी गायब हो जाते हैं, और कब निकलते हैं, फिर अगले साल जब बारिश आती है तब निकलते हैं, ठीक है। तो उसी को बोलते हैं हाइबरनेशन, वो लंबे समय के लिए नींद में चले जाते हैं, सो जाते हैं, ठीक है। तो चलिए अपना जो है हम यहाँ पे वीडियो को यहाँ पे एंड करते हैं, बाकी अगले वीडियो में लोग जो है अपना अगला पढ़ेंगे। चलिए, थैंक यू, हैव अ गुड डे।